सर्दी जुकाम खांसी है तो इन चीजों से करें परहेज। खांसी और सर्दी के दौरान डेयरी उत्पादों, विशेष तौर पर दही से बचाव करना चाहिए। ये ठंडक बढ़ा सकती है जिससे आपकी दिक्कतें बढ़ने लगती हैं। खांसी जुकाम के दौरान फलों सब्जियों का जूस भी नहीं पीना चाहिए। इसकी जगह पर सूप का सेवन किया जा सकता है। खांसी सर्दी के दौरान अंगूर, संतरा, चीकू, तरबूज, केला और अमरूद जैसे फलों से परहेज करना अच्छा रहता है। सर्दियों में ठंडा पानी पीने से भी सर्दी जुकाम बढ़ सकती है। गर्म गुनगुना पानी का सेवन करना चाहिए।